हेलो दोस्तों, मैं आज आपको RJ45 कनेक्टर बनाने का सही तरीका बताने वाला हूँ। तो ये वायर है और इसको हमने अभी हाँ, तो ये वह है वायर और ये मैं आपको बनाने वाला हूँ। तो ये देखिए आप, ये सबसे पहले हम वायर को 1 इंची के आसपास कट मार देते हैं। यार इसको ले जाओ तुम, उसको क्यों छोड़ के। फिर इसको पहले वाइट ऑफ ऑरेंज, फिर ऑरेंज को लगाते हैं, फिर हम वाइट ऑफ ग्रीन लगाते हैं और ग्रीन को साइड में रख देते हैं। फिर हम यहाँ पे ब्लू लेंगे, ब्लू आ गया। ब्लू, उसके बाद ब्लू का वाइट लेते हैं। ठीक है। फिर हम ग्रीन लेते हैं। अच्छा। फिर हमारा ब्राउन और वाइट ऑफ ब्राउन बच जाता है। तो उसके बाद फिर हम ब्राउन और वाइट ऑफ ब्राउन लेते हैं। पहले वाइट आओगे। हाँ, तो चैनल खोले हुआ है यूट्यूब की, तो वो ये कहाँ से मिलेगा? मिल जाएगा, मिलता है मार्केट में। अब ये हो गया। हम इसको आधा इंच रख के फिर हम कट मार देते हैं। सही सेट होने के बाद आप लोग देख सकते हैं, हम इसको कट मारेंगे। फिर ये हमारा कनेक्टर है, इसको अपने साइड करके, लॉक डाउन साइड में होगा, पिन अप साइड में होगा। इसको हम पुश करते हैं और हम इसको प्रॉपर दबाते हैं ताकि ये अंदर खांचे तक बैठ जाए। फिर हम इसको पंच कर दे। अपनी मशीन में दबा देते हैं, लॉक हो जाता है। तो ये आपका RJ45 कनेक्टर बनके तैयार हो गया। ठीक, ओके।